बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आप सब इंजॉय कर रहे होंगे लाइफ को। जी तो अगर आपको खांसी की शिकायत है तो ये वीडियो बिल्कुल ख़ास आपके लिए बनी हुई है। अगर आपने बहुत सी दवाइयाँ यूज़ कर ली हैं और ख़त्म होते ही आपकी शिकायत फिर शुरू हो जाती है, गले की तकलीफ़ फिर से शुरू हो जाती है, तो ये वीडियो आपके लिए ही बनी है। बिल्कुल फ़िक्र ना करें। इंशाल्लाह अगर आपने ये टोटका एक दफ़ा भी इस्तेमाल किया तो आपकी खांसी रफू चक्कर हो जाएगी। इसके लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो हैं अदरक, लौंग, काली मिर्च और शहद। जी तो इसको बनाने का तरीका ये है कि ये तीनों चीज़ें हमने एक ही मिक़दार में लेनी है। जैसे कि ये अब इस डिश में मैंने 10 काली मिर्च ली हैं और 10 लौंग। इसी मुताबिक मैं इसको देखते हुए इस तरह पतले पतले अपने अदरक काट देने हैं। इसको देखते हुए मैंने इसके मुताबिक अदरक भी ले लेनी है। बस ये काफ़ी है। चलें आपको अभी मैं इसको बनाने का तरीका बताती हूँ। जी तो व्यूअर्स, मैंने मीडियम आंच पे ये पैन रख दिया है। इसमें मैंने सारी जो 10-10 लौंग और 10 काली मिर्च ली थी ये मैंने डाल लेनी है और साथ में अदरक भी। इसको तकरीबन हमने 6 से 7 मिनट तक इस पे पकाना है। इसमें हमने ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं ऐड करना। तब तक हमने पकाना है थोड़ा सा। ये आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इसका ज़रा कलर और टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो गया है। जी व्यूअर्स, तो ये आप चेक करें अदरक को, ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है। तो जब ये इस तरह ड्राई हो जाए तो बस आपको बस ये चूल्हे से उतारने के लिए तैयार है। जी तो ये हमने चूल्हे से उतार दिए हैं। अभी हम इसको इसमें डालेंगे। इसका नाम तो मुझे उर्दू में नहीं आता, पश्तो में इसको चट्टू कहते हैं। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपकी लैंग्वेज में इसको क्या कहते हैं और उर्दू में इसको क्या कहते हैं स्पेशली। तो मैं कमेंट ज़रूर चेक करूँगी कि आपने मुझे कमेंट सेक्शन में इसके कौन कौन से नाम बताए हैं, कौन कौन सी लैंग्वेज के। तो ये आपने इसमें चट्टू में डाल लेना है। पश्तो में इसको चट्टू कहते हैं। अच्छा, तो ये अभी आपने इसको पीसना है। इसमें आपने अभी इसको डाल लिया है तो अभी इसको आपने इसमें पीसना है। जी तो पीसने के बाद ये कुछ ऐसे नज़र आएगा, देखें। इसमें अब हमने शहद मिला लेना है। ये इसमें मैं जी तो शहद हमने इसमें इतना मिलाना है कि इसका पेस्ट सा बन जाए। देखें ये इस तरह नज़र आता है बनने के बाद। जी तो ये अभी यूज़ करने के लिए रेडी है। अभी आप इसको किसी भी कोई कंटेनर में डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले बनाया था तो मैंने इस कंटेनर में डाला था, जो कि बहुत थोड़ा सा रह गया है इसमें। इसको भी मैं इसी में मिक्स कर लेती हूँ। जी तो ये मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। जो मेरा छोटा बेटा है उसको मैंने बहुत सी दवाइयाँ यूज़ कराई हैं, लेकिन जैसे ही मेडिसिन ख़त्म होती थी तो वो खांसी फिर शुरू हो जाती थी। इसके जब मैंने ये मुझे अम्मी ने ये तरीका बताया है, तो इसके बाद ये असल में जो पहली बार बनाया था मेरी अम्मी ने बनाया था, मैंने खुद ही नहीं बनाया था। तो उसके बाद जब मैंने इसको अपने बेटे को ये यूज़ कराना शुरू किया है तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे उसकी खांसी बिल्कुल सही हो गई है। जी तो ये पेस्ट है। तो आपने इसको यूज़ कैसे करना है आपको मैं बताती हूँ। ये आप इसको दिन में
3 बार भी यूज़ कर सकते हैं और 2 बार भी यूज़ कर सकते हैं। और कितना यूज़ करना है, आपने इसको स्पून के बिल्कुल जो टिप होती है उसमें इतने मिकदार में यूज़ करना है, दिन में 2 बार या 3 बार। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा है तो आप 3 बार यूज़ कर सकते हैं, और अगर नहीं नॉर्मल है तो फिर आप दिन में 2 बार यूज़ करें। इंशाल्लाह आपको 3 दिन में बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। जी तो व्यूअर्स, अगर आप इसको फ्रिज के बगैर भी रख दें, बाहर फ्रिज में ना हो तो भी ये ख़राब नहीं होता, लेकिन इसको असल में आजकल गर्मियाँ शुरू हो गई हैं तो चुंटियाँ बहुत हैं, तो इसका जो कवर है ज़रूर टाइट होना चाहिए। व्यूअर्स, रेमेडी ज़रूर ट्राई करें और अपना रिस्पांस मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।